दोस्तों अभी अपने सामने आप देख रहे हैं नेपाल में बने कोसी नदी के ऊपर कोसी बैराज डैम का हाल है। लगातार पहाड़ों में हो रही जोरदार बारिश के बीच अब डैम में इतना ज्यादा पानी भर गया है कि अब डैम को खोलना पड़ रहा है। और 30 साल बाद ऐसा देखने को मिल रहा कि कोसी बैराज गेट के 56 गेटों को खोला जा रहा। लगभग 6,32,000 क्यूसेक मीटर पानी छोड़ा जा रहा, जिसके बाद उत्तर भारत और बिहार में बाढ़ जैसे हालात हो जाएंगे। और कुछ ही दिनों में नवरात्रि का पर्व शुरू होने वाला है। हो सकता है हमसे आपसे मिलकर कुछ गलती हो गई, जिसके कारण गंगा मैया और कोसी मैया ने इस समय विकराल रूप लिया है। तो हम सब लोग गंगा मैया से माफी मांगेंगे और आशा करेंगे कि जल्दी से जल्दी गंगा मैया का जल स्तर कम हो, ताकि हम सब अच्छे से दुर्गा पूजा का पर्व मना सकें।